बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये निसान पेट्रोल है V8। तो इसका टाइमिंग चैन ये बैंक 2 है। बैंक 2 राइट साइड में बैंक 2 है। ये ऊपर वाला निशान है चेन का बैंक 2 का राइट साइड, ठीक है। और ये एग्जॉस्ट वाली गरारी का निशान, वो इंग्लैंड वाली गरारी का निशान था, ये एग्जॉस्ट वाली गरारी का निशान है, ठीक है। ये बैंक 2 है राइट साइड बैंक 2, ये इंग्लैंड वाली गरारी का निशान है, ये देखें, ठीक है। और अब आए यहाँ से नीचे तो हम आपको दिखाते हैं। ये नीचे ये निशान है, ये निशान है, इसके अंदर वो सामने निशान देख रहे हैं हमारा, ये देखें ये, और यहाँ से बिल्कुल इस कट के सामने ये है बैंक 2 का निशान, बैंक 2 राइट साइड। अब आए लेफ़्ट साइड तो लेफ़्ट साइड बैंक 1 है, बैंक 1 का ये नीचे वाला निशान है हमारा कट का, ये देखें ये हमारा निशान है बैंक 2 का, बैंक 1 का, बैंक 1 का लेफ़्ट साइड हेड, ये निशान है हमारा, ये देखें बिल्कुल इस कट के राइट सामने है, ठीक है। ये है बैंक 1, ठीक है। अब ऊपर आए, ऊपर दिखाते हैं हम आपको, अल्लाह आपका भला करे। ये देखें ये इंग्लैंड वाली गरारी है, ये निशान है इंग्लैंड वाली गरारी का, टॉप पोजीशन पे है, इंजन टॉप पोजीशन पे। ये जो है ये इंग्लैंड वाली गरारी है लेफ़्ट साइड वाले हेड की, ठीक है। और ये आगे हमारी एग्जॉस्ट वाली गरारी लेफ़्ट साइड हेड की, ये निशान है इसका, ठीक है। ये निशान है टाइम की निसान पेट्रोल 2010 मॉडल V8 का, 5.6 इंजन है ये। तो ये निशान है इसका, ठीक है जी। ये देखें सारा नीचे से एक मरतबा, फिर ये कट का निशान है, ये सामने उसके चेन का निशान है हमारा, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल इस कट के सामने जो है ना, एक इस गरारी के अंदर निशान है, उस निशान के सामने ये वाला निशान है, ठीक है। और ये बैंक 2 का निशान है, ये बैंक 1 का, ये इसके सामने बैंक 1 का, ये बैंक 1 है, इसके सामने है बिल्कुल राइट, ये देखें आप, आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। ये बैंक 1 है, अंदर वाली चेन जो है लेफ़्ट राइट साइड हेड जो है वो बैंक 2 है।